हेलो दोस्त, बुलेट फैन स्टैंड फैन है बुलेट। इसको देखेंगे खोल के, पंखा चल नहीं रहा है क्योंकि हमने लाइन दिए हैं तो कुछ भी नहीं बता रहा है। इसको खोल के देखना पड़ेगा। देखिए दोस्त, कंडेंसर का धुआं मारा है, लेकिन तो ऊपर भी कंडेंसर ठीक है बता रहा है। देखिए दोस्त, केबल ही ब्लास्ट कर गया है। इसका केबल ब्लास्ट होने के कारण पंखा नहीं चल रहा है। केबल को देखिए, इसी जगह केबल को खोल के चेंज करेंगे। इसको अच्छी तरह से छुड़ा लेते हैं टेप को। देखिए दोस्त, हमने कनेक्शन छुड़ा लिए हैं। कनेक्शन छुड़ा करके इसको केबल वाला तार को चेंज कर देंगे। देखिए, यहीं से केबल ब्लास्ट हुआ है, इसी से पंखा नहीं चल रहा है। ये पूरे केबल को हटा देंगे और न्यू वाला तार को लगा देंगे। देखो दोस्त, हमने न्यू वाला तार निकाल रहे हैं। न्यू वाला तार को कनेक्शन करके इसको लगाएंगे। देखिए, हमने न्यू वाला तार को कनेक्शन कर रहे हैं। न्यू वाला कनेक्शन को अच्छी तरह से करके कनेक्शन को टेप मार देंगे, क्योंकि हमने सही से चेक किया है, पंखा बिल्कुल सही है। इसी वजह से पंखा नहीं चलता है। कनेक्शन सही से हो जाएगा तो पंखा बिल्कुल सही चलेगा। इसको हमने टेप कर लिए हैं। जॉइंट को अच्छी तरह से टेपिंग करेंगे। जॉइंट कहीं शॉर्ट ना करे। देखिए दोस्त, हमने टेपिंग को अच्छी तरह से मार रहे हैं। देखिए, हमने टेप मार दिए हैं। टेप मार को केबल में गाठी लगा लेंगे ताकि केबल ना घिंचाए। गाठी अच्छी तरह से मार लेंगे। गाठी मारने के बाद केबल खिंचाएगा नहीं। डबल गाठी मार देंगे। डबल गाठी मारने से केबल नहीं खिंचाएगा। इसको अच्छी तरह से सेट कर लेंगे। सेट करके जाली लगाएंगे। जाली लगाने के बाद इसको नट बोल्ट सभी को टाइट कर देंगे। देखिए दोस्त, नट बोल्ट इसको टाइट कर रहे हैं। जाली वाला जाली अच्छी तरह से टाइट कर देंगे, पंखा कंपन नहीं करेगा। जाली टाइट नहीं होगा तो पंखा ज़्यादा कंपन करेगा, इधर उधर पंखा घूमते रहेगा। देखिए, हमने जल्दी जल्दी सभी नट को फंसा लेंगे ताकि ज़्यादा लंबा वीडियो हो जाएगा। इसको हम 8 नंबर टी से कस लिए हैं। कस के इसको हम डेना सेट करेंगे। इसको बुलेट बोलते हैं। बुलेट पंखा है, स्टैंड फैन। पंखा को अच्छी तरह से
डेना कस लेंगे। डेना के कस के दूसरा वाला भी जाली टाइट कर लेंगे। ऐसी वीडियो देखने के लिए लाइक एवं सब्सक्राइब करें ताकि हम आपको सामने ऐसे वीडियो लाते रहेंगे। वीडियो के अंत तक बने रहें। मेरे चैनल को लाइक एवं सब्सक्राइब करें। देखिए हमने जाली को अच्छी तरह से टाइट कर लेंगे। जाली को टाइट करके इसमें लाइन देंगे। देखिए मेरा जाली टाइट हो चुका है। इसमें अब हम लाइन देंगे। लाइन दे करके चालू करेंगे। चालू करके एकदम अच्छी तरह से इसको पहले छील लेते हैं केबल को। देखिए मेरा केबल छिला चुका है। देखिए मेरा एकदम पूरी कसा गया है कंप्लीट। इसमें लाइन दे रहे हैं। लाइन दे करके देखिए मेरा पंखा चालू हो चुका है। देखिए मेरा पंखा पूरा पिकअप में घूम रहा है। देखिए पूरी अच्छी तरह से हवा आ रहा है। आँख मिला रहा है जितना हवा आ रहा है कि ऐसी वीडियो देखने के लिए चैनल को लाइक एवं सब्सक्राइब करें। लाइक कर दीजिए दोस्त, मेरा चैनल को आगे बढ़ाएं। थैंक यू मेरे ऑडियंस।